6 किलोमीटर तो अंदर आते होंगे, 4-5 किलोमीटर। हाँ यार, कम से कम एंड पॉइंट तक चले तो आए हैं। हाँ ये गाइस, ये वाटरफॉल का एंड पॉइंट है। यहाँ पे रास्ता नहीं है, हम लोग चलते चलते, इधर कोई आया नहीं है। नहीं, ये एक समय की कितना होगा ये, देखो एक समय तो बहुत ही कितना होगा। और क्या, बिल्कुल जी बिल्कुल। निकल नहीं रहा, बस हाथी वाथी देखते चलो, और कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, नहीं लगी है। वहाँ पे बंदर है, बंदर। अरे मादर चोदवा, बंदर देखो बड़े सारे हैं। क्या है? आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मोबाइल सब लोग बैग में रखो। बंद कर दे अभी ये।